So we have already done working of the illustration number one. Now we are passing the journal entry. So as you all are aware about, the first machine was purchased on 1st July. It was purchased on 1st July 2017. So when you purchase the machine, first of all, you have to pass the entry for the purchase of machine. So your entry would be machine one account debit. Journal entries you already know because we have already covered this journal entries. So machine one account debit. And here we have write the cost of the asset. So we have purchased this machine in 480,000. Sorry. This is the illustration second. This machine we have purchased in 1 lakh rupees. 1 lakh. 1 lakh rupees. So it will be debited 1 lakh. And we assume here we have purchased on cash. So here we will write to bank account. Bank account will be credited. Assuming we have paid by check 1 lakh rupees. So this would be your first entry for purchase of machine. After each entry, we have to draw the line in the particulars column. We have to also write a brief narration about this. So below this, we can write being machine purchase. I'm not writing the narration here because we have the space problem. Already in the journal entries, we have already covered it. Now, in the first 2 years, that is 17 and 18, we were having only the machine one. So we are not bothered about our second machinery right now, that we will consider in the 2019. Now this year will end. This year will end on 31st December 17. So at the end of every year, at the end of every year, we have to pass the entries for this. So 31st December 17, we will pass the entries for the depreciation. And as I told you, this is the first method in this which we record depreciation charging to asset. So our entry would be depreciation account debit. Depreciation ko aap debit karoge because it is expense. It is a loss one type of. And as we remember, in the first year depreciation was 5,000 because machine was used only for the 6 month. So we will write depreciation account debit to asset. Our name of the asset is machine. So to machine account, 5,000 rupees. Machine one account, sir. Now machine one account you can write. If you have so many machine, then you can even write machine one account also. Good. So this is the entry for depreciation. As I told, after each entry, you have to write the narration and you have to draw the column line. So here we can write the narration being machine depreciation charge on machine one. Dusri baat hai ki saal ke end mein do entries aati hai. Ek to depreciation ki aur depreciation account ko close karke aapko usko profit and loss account mein le jana hai. So on the same date, that is on 31st December only, we will pass the second entry also, and our entry would be profit and loss account debit. Profit and loss account jo hoga, usko aap debit karoge because this depreciation is recorded in the profit and loss account debit side. Profit and loss account debit karoge aap. और आपका जो अमाउंट है 5,000 वही अमाउंट लिखोगे आप. हम क्लोज कर करें डेप्रिसिएशन अकाउंट को, तो हमें लिखना है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट टू डेप्रिसिएशन अकाउंट.
तो इस तरीके से डेप्रिशिएशन अकाउंट जो हमने फर्स्ट एंड सेकंड एंट्री में डेबिट किया था यहाँ क्रेडिट कर दिया, डेप्रिशिएशन अकाउंट क्लोज हो जाता है और उसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर कर रहे हैं। तो फर्स्ट ईयर में इतना ही एंट्री आएगा, ओनली 3 एंट्री, इससे ज्यादा एंट्रीज नहीं होगा। अब सेकंड ईयर, तो सेकंड ईयर हमारा जो है 2018 है, सेकंड ईयर में हमने कोई मशीन नहीं खरीदा था, इसलिए सेकंड ईयर में खाली हमको डेप्रिशिएशन का एंट्री करना है। तो सेकंड ईयर हमारा खत्म होगा 31 दिसंबर 2018 को। देखो डेप्रिसिएशन का एंट्री साल के एंड में ही आता है। सेम अबाउट टू एंट्रीज विल बी रिपीटेड बट द अमाउंट विल बी द डिफरेंट। डेप्रिसिएशन अकाउंट आप डेबिट कर दोगे, टू मशीन वन अकाउंट ये आपकी एंट्री होगी। अमाउंट इज मोर इंपॉर्टेंट, जो अमाउंट होगा यहां पे अभी 5000 नहीं होगा क्योंकि सेकंड ईयर में हमने ये मशीन पूरे साल यूज किया है, तो 10,000 डेप्रिशिएशन लगेगा, पूरा का पूरा 10,000 डेप्रिशिएशन यहां लगेगा। ये आपका एंट्री हो गया सेकंड ईयर का। डेप्रिसिएशन की दो एंट्रीज होती है। अब इस डेप्रिसिएशन को हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे, तो यहां पे आपकी सेकंड एंट्री उसी डेट को आएगी 31 दिसंबर को। सेकंड एंट्री आप पास कर दोगे, वही प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट वाली एंट्री डेप्रिसिएशन अकाउंट क्लोज किया जाएगा और उसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे हम। डेप्रिसिएशन अकाउंट विल बी क्लोज। ये आपका हो गया सेकंड एंट्री एट द एंड ऑफ द सेकंड ईयर। अमाउंट उसका 10,000 है डेप्रिसिएशन का। तो दो साल का जो जर्नल एंट्रीज है वो हमने ऑलरेडी पास कर दिया हुआ है। यहां तक आपको कोई दिक्कत है तो आप मुझे बताइए, एनी प्रॉब्लम टिल नाउ? नहीं। ओके, नाउ इन द थर्ड ईयर, इन द बिगिनिंग ओनली, ऑन 1st January 2019 ओनली वी हैव परचेस वन मशीन। इफ यू रिमेम्बर 1st January 2019 को हमने एक मशीन खरीदा था, तो उसकी यहाँ पे हम जर्नल एंट्री पहले कर लेंगे, बाद में डेप्रिसिएशन की एंट्री आएगी। अगर आप मशीन इन बिटवीन खरीदते हो तो उसका एंट्री हमें सीक्वेंस में जाना है। तो नाउ वी हैव परचेस मशीन टू, मशीन टू अकाउंट, मशीन कम्स इन द बिजनेस सो इट इज डेबिटेड और इट वॉज परचेस इन 50,000, 50,000 में हमने खरीदा था और मान के चलते हमने चेक से पेमेंट किया है, इट इज एज्यूम सो टू बैंक अकाउंट, तो बैंक अकाउंट हम क्रेडिट कर देंगे 50,000 से। ये आपका थर्ड ईयर में जो मशीन परचेस किया उसका जर्नल एंट्री हो गया। अब विदाउट राइटिंग लेटर्स ओरली वी ट्राई टू अंडरस्टैंड, अवर नेक्स्ट एंट्री विल कम ऑन विच डेट, अवर नेक्स्ट एंट्री विल कम ऑन विच डेट नाउ? 31st December 2019 को आएगा, सही है। और एंट्री हम डेप्रिसिएशन की करेंगे, एंट्री क्या होगी, डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट करोगे। चलो अमाउंट कितना आएगा वो इम्पोर्टेंट है, कितना अमाउंट लेंगे हम? 15,000 हम लेंगे, क्योंकि अब हमारे पास दो मशीन है, दोनों मशीन का कंबाइंड टोटल डेप्रिसिएशन लेना है, तो डेप्रिसिएशन अकाउंट आप डेबिट कर दोगे टू। अब हम मशीन वन मशीन टू ऐसा नहीं लिखेंगे, खाली मशीन लिखेंगे,
क्योंकि अभी हमें पता चल गया है कि हमारे पास दो मशीन है, तो ओनली मशीन अकाउंट विल बी क्रेडिटेड। वर्किंग से हमें पता चल जाएगा कि कौन से मशीन का कितना डेप्रिसिएशन है, तो मशीन अकाउंट ओनली वी विल राइट। आप चाहो तो मशीन वन एंड मशीन टू अकाउंट भी लिख सकते हो, दैट डिपेंड्स अपॉन द अकाउंटेंट हाउ ही रिकॉर्ड्स। ये आपका डेप्रिसिएशन की एंट्री हो गई, और जैसे मैंने आपको बताया डेप्रिसिएशन का टू एंट्रीज होता है। सेकंड एंट्री वुड बी ऑन द सेम डेट 31st December 2019, उसी डेट को एंट्री होगी। आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट कर दोगे 15,000 से, और क्या क्रेडिट करोगे टू डेप्रिसिएशन, मतलब डेप्रिसिएशन अकाउंट हम क्लोज करके उसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर कर रहे हैं। सो दिस इज योर सेकंड एंट्री। तो इस तरीके से हमारी टोटल यहां पे 8 एंट्रीज हमने पास किया हुआ है। एनी डाउट इन द जर्नल एंट्रीज? नो। ओके, तो अब हम इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। ऐसे तो सॉल्यूशन ऑलरेडी था, पर मैंने आपको इसको अलग से करके बताया ताकि आपको थोड़ा ज्यादा आइडिया आ जाए। मुझे बताना कि क्या आप लोगों को स्क्रीन दिख रहा है? यस। ओके, एक्सरसाइज आपके सामने है। अब उसका एंट्रीज तो देखो, अभी ये एंट्रीज हमने लिखा है। फर्स्ट एंट्री लिखा था मशीनरी टू बैंक 1,00,000, 31st December को एंट्री लिखा था डेप्रिसिएशन टू मशीनरी 5,000, प्रॉफिट एंड लॉस टू डेप्रिसिएशन 5,000। इस तरह से फर्स्ट ईयर कंप्लीट हुआ। सेकंड ईयर में हमने लिखा था डेप्रिसिएशन टू मशीनरी 10,000, प्रॉफिट एंड लॉस टू डेप्रिसिएशन 10,000। सेकंड ईयर यहाँ कंप्लीट होता है। थर्ड ईयर में सबसे पहले हमने लिखा मशीन परचेस, तो मशीनरी टू बैंक 50,000, मशीन हमने जो 50,000 में खरीदा उसकी एंट्रीज हमने पास किया था। फिर डेप्रिसिएशन की एंट्रीज हमने लिखा, डेप्रिसिएशन टू मशीनरी 15,000, प्रॉफिट एंड लॉस टू डेप्रिसिएशन 15,000। इस तरीके से हमने इसकी एंट्रीज किया हुआ है। अब क्वेश्चन में आपको मशीनरी अकाउंट भी बनाने का बोला हुआ है, तो मशीनरी अकाउंट कैसे बनेगा और डेप्रिसिएशन अकाउंट किस तरीके से बनेगा वो अभी हमें देखना है। इसके लिए भी मैं आपको व्हाइट बोर्ड से बताने का ट्राई करूंगा ताकि आपको थोड़ा अच्छा आइडिया आ सके। पोस्टिंग करने के लिए हमारे पास एंट्रीज होनी चाहिए, हमें एंट्रीज अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। अगर आपको एंट्रीज पता है तो आप अच्छी तरीके से पोस्टिंग कर सकते हो। तो चलो सबसे पहले तो हम बना देते हैं दो अकाउंट। एक तो मुझे बनाना है मशीनरी अकाउंट, मतलब मशीन अकाउंट, और दूसरा मुझे बनाना है डेप्रिसिएशन अकाउंट। दो अकाउंट पूछा हुआ है। कॉलम्स की बात करें तो इसके जो कॉलम्स है, जब हमने पोस्टिंग का चैप्टर पढ़ा था तब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था,
तो जो अकाउंट हमें बनाना है वो टी फॉर्म में होगा, सारे कॉलम्स में नहीं ले रहा हूं, बिकॉज स्पेस प्रॉब्लम इज देयर, सो आई एम टेकिंग ओनली द रिक्वायर्ड कॉलम्स. तो दो अकाउंट बना देते हैं यहां पे. अकाउंट जो है टी फॉर्म में होता है, तो आप यहां देख सकते हो टी जैसा आपको सेप भी दिख रहा होगा. तो सबसे पहले तो मुझे मशीन अकाउंट बनाना है. मशीनरी अकाउंट जो हमारा होगा वो जिसमें दोनों मशीन की पोस्टिंग करेंगे, और दूसरा अकाउंट जो है मुझे डेप्रिशिएशन अकाउंट बनाना है. चलो सबसे पहले फर्स्ट एंट्री की बात करते हैं. तो फर्स्ट एंट्री में हमने ऐसा लिखा था कि मशीन खरीदा, तो मशीनरी अकाउंट डेबिट टू बैंक. जो हमारी डेट थी 1st जुलाई 17 को हमने मशीन खरीदा था. तो 1st जुलाई 17 को हमने मशीन खरीदा था, तो एंट्री किया था मशीन अकाउंट डेबिट टू बैंक. तो मशीन अकाउंट के डेबिट साइड आपको लिखना होता है टू बैंक. पोस्टिंग इस तरीके से होगा, हमने 1 लाख रुपीज का मशीन खरीदा था, तो 1 लाख रुपीज यहाँ पे हम रिकॉर्ड करेंगे. ये आपका फर्स्ट एंट्री है, मशीन अकाउंट डेबिट टू बैंक. मुझे पूरी सभी एंट्रीज याद है, जिसमें सेकंड एंट्रीज में हमने 31 दिसंबर को एंट्री किया था, 31 दिसंबर 17 को. और 31 दिसंबर 17 को हमने लिखा था डेप्रिसिएशन टू मशीन, 31 दिसंबर 17, जिसमें हमने लिखा था डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट टू मशीन, मतलब डेप्रिसिएशन अकाउंट के डेबिट साइड आपको लिखना है टू मशीन. आपने डेप्रिसिएशन चार्ज किया था फर्स्ट ईयर का, और फर्स्ट ईयर का आपका डेप्रिसिएशन जो आ रहा था वो आ रहा था 50,000. ₹50,000 डेप्रिसिएशन हमने फर्स्ट ईयर में लिया था, सॉरी ₹5,000 डेप्रिसिएशन हमने फर्स्ट ईयर में लिया था. तो डेप्रिसिएशन टू मशीन 5,000. अच्छा, सेकंड एंट्री हमारी 31 दिसंबर को थी. क्या एंट्री थी? डेप्रिसिएशन टू मशीन. तो डेप्रिसिएशन में डेबिट साइड टू मशीन लिखना है, और मशीन अकाउंट की क्रेडिट साइड आपको लिखना है थोड़ा नेटवर्क इश्यू है इसलिए कट हो जा रहा है बार बार. अभी मुझे अगेन एंड अगेन सेम कॉलम्स ड्रॉ करने पड़ेंगे. एक काम करते हैं, हम जो पीपीटी है उसी में देख लेते हैं. पीपीटी दिख रहा है आप लोगों को? हेलो. हाँ सर. ओके. अब देखो मशीनरी अकाउंट है, और नेक्स्ट स्लाइड में हमारे पास डेप्रिसिएशन अकाउंट है. फर्स्ट एंट्री हमारी थी. सर आपका आवाज अभी भी क्लियर नहीं आ रहा है. थोड़ा नेटवर्क इश्यू है. हमारी फर्स्ट एंट्री थी मशीन टू बैंक. तो मशीन अकाउंट के डेबिट साइड आप लिखोगे टू बैंक. फर्स्ट एंट्री जो हमारी थी वो थी मशीन अकाउंट डेबिट टू बैंक. तो मशीनरी अकाउंट के डेबिट साइड आपको लिखना है टू बैंक.
बैंक अकाउंट हमने नहीं बनाया है, अदरवाइज बैंक अकाउंट की क्रेडिट साइड भी हम लिखते हैं 1 लाख रुपीज। उसके बाद हमने सेकंड एंट्री किया था 31 दिसंबर 2017 को, जिसमें हमने बोला था डेप्रिशिएशन अकाउंट डेबिट टू मशीनरी। तो आपकी एंट्री डेप्रिशिएशन अकाउंट टू मशीनरी था, इसलिए आपका जो डेप्रिशिएशन अकाउंट होगा उस डेप्रिशिएशन अकाउंट के डेबिट साइड आप लोगों के 2 मशीन 5000 जो यहां पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा है। पूरी एंट्री थी डेप्रिशिएशन टू मशीन, तो डेप्रिशिएशन में डेबिट साइड लिखा हमने 2 मशीनरी 5000, और मशीन अकाउंट जो होगा आपका तो मशीनरी अकाउंट के क्रेडिट साइड आपको लिखना है बाय डेप्रिशिएशन 5000। तो इस तरीके से आपका सेकंड एंट्री का पोस्टिंग हुआ। हमारा जो थर्ड एंट्री था 31 दिसंबर को, वो था प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट टू डेप्रिशिएशन। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेप्रिशिएशन जब एंट्री है तो आपको डेप्रिशिएशन अकाउंट की क्रेडिट साइड लिखना पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, क्योंकि एंट्री क्या है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट टू डेप्रिशिएशन। तो डेप्रिशिएशन अकाउंट क्रेडिट हुआ, तो डेप्रिशिएशन अकाउंट की क्रेडिट साइड आपको ऑपोजिट अकाउंट लिखना है बाय प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। ये सारा हमने पोस्टिंग में सीखा हुआ है। फर्स्ट ईयर कंप्लीट हुआ हमारा, फर्स्ट ईयर में हमने 3 एंट्रीज का पोस्टिंग कर दिया। फिर से बोल देता हूं, पहली एंट्री थी मशीनरी टू बैंक, तो मशीनरी अकाउंट के डेबिट साइड लिखा टू बैंक 1 लाख। सेकंड एंट्री थी डेप्रिशिएशन टू मशीनरी, तो डेप्रिशिएशन अकाउंट के डेबिट साइड लिखा टू मशीनरी, ऑपोजिट अकाउंट लिखना होता है, डेप्रिशिएशन टू मशीनरी लिखा और मशीनरी अकाउंट के क्रेडिट साइड बाय डेप्रिशिएशन लिखा, ये सेकंड एंट्री का पोस्टिंग। और जो लास्ट वाली एंट्री थी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेप्रिशिएशन, तो वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हमने बनाया नहीं है क्योंकि पूछा नहीं है, इसलिए खाली डेप्रिशिएशन अकाउंट की क्रेडिट साइड जाएगा बाय प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। फर्स्ट ईयर कंप्लीट हुआ। जब भी ईयर कंप्लीट होता है तो आपको टोटल करके बैलेंस निकालना है। एवरी ईयर यू हैव टू मेक द टोटल एंड यू हैव टू फाइंड आउट द बैलेंस। तो यहां पे फर्स्ट ईयर का डेबिट साइड आप देखोगे तो 1 लाख रुपीज टोटल है, क्रेडिट साइड पे हमारा 5000 रुपीज है। 1 लाख में से 5000 माइनस कर दोगे तो आपका जो मशीन है उसका बैलेंस बचेगा 95000। इस बैलेंस को नए साल में ले जाना है, तो अब नए साल में आप सामने की साइड ले जाओगे 2018, लेफ्ट साइड पे आप देख सकते हो January 1st टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। एवरी ईयर आपको अकाउंट क्लोज करने होते हैं और उसका बैलेंस नेक्स्ट ईयर में ट्रांसफर करना होता है। तो बैलेंस हम ले गए, इसलिए लिखा है बाय बैलेंस कैरिड डाउन 95000। नए साल में लाए तो आप लेफ्ट साइड पे देख सकते हो टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 95000। अब सेकंड ईयर स्टार्ट होता है, उसी तरीके से डेप्रिशिएशन अकाउंट में भी बैलेंस आपको क्लोज करना है। पर आप डेप्रिशिएशन अकाउंट का अगर देखोगे तो दोनों साइड फर्स्ट ईयर का टोटल इक्वल है, तो यहां कोई बैलेंस नहीं आएगा, इसे स्क्वेयर्ड ऑफ अकाउंट बोलेंगे, स्क्वेयर्ड ऑफ, दोनों साइड बैलेंस इक्वल रहेगा। मशीनरी अकाउंट में बैलेंस इसलिए है क्योंकि अभी हमारा मशीन पूरा डेप्रिशिएटेड नहीं हुआ है, फर्स्ट ईयर में खाली 5000 का ही डेप्रिशिएशन लगा है, तो अभी भी हमारे पास 95000 रुपीज का मशीनरी है। अब सेकंड ईयर की एंट्रीज की बात करते हैं, तो सेकंड ईयर में हमने खाली 2 ही एंट्री किया था 10000 रुपीज से, डेप्रिशिएशन टू मशीन 10000। तो देखो डेप्रिशिएशन अकाउंट डेबिट साइड आपने लिखा है मशीन 10000 2018 में, और मशीन अकाउंट की क्रेडिट साइड आपने लिखा होगा बाय डेप्रिशिएशन 10000, क्योंकि एंट्री क्या थी डेप्रिशिएशन टू मशीन। 2 एंट्री किया था हमने, सेकंड एंट्री थी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट टू डेप्रिशिएशन, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट तो बनाया नहीं है, तो डेप्रिशिएशन अकाउंट की क्रेडिट साइड हमने लिखा होगा बाय प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट 10000। सेकंड ईयर में हमारे पास खाली 2 ही एंट्री थी क्योंकि सेकंड ईयर में हमने कोई नया मशीन खरीदा नहीं है, जो फर्स्ट मशीन है उसका डेप्रिशिएशन की ही खाली 2 एंट्री किया था। फिर से हमारा साल खत्म हो गया, फिर से हमें अकाउंट क्लोज करने पड़ेंगे। हम क्लोज करेंगे दोनों साइड का टोटल, यहाँ डेप्रिशिएशन अकाउंट में तो इक्वल आ रहा है, पर मशीनरी अकाउंट जो होगा उसमें बैलेंस होगा।
आप देख सकते हो यहाँ पे मशीनरी अकाउंट दिया है 95,000 टोटल है सेकंड ईयर में। डेप्रिसिएशन का 10,000 जो लिखा है राइट हैंड साइड वो माइनस कर दोगे तो आपके मशीन का बैलेंस बचेगा 85,000। 85,000 रुपीज बैलेंस बचा है। इस बैलेंस को नेक्स्ट ईयर में ले जाओ 2019 में, तो लेफ्ट साइड आप देख सकते हो हम बैलेंस लाए 2019 जनवरी फर्स्ट टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 85,000 फर्स्ट मशीन का बैलेंस। अब क्या होता है 2019 में एक नया मशीन खरीदते हैं हम, तो हमने एंट्री किया था मशीन टू अकाउंट डेबिट टू बैंक, तो मशीनरी अकाउंट में डेबिट साइड हम लिखेंगे जनवरी फर्स्ट को टू बैंक 50,000। तो अब हमारे पास टोटल टू मशीन हो गए और उनकी वैल्यू हमारे पास 1,35,000 हो गई। पुराना मशीन है उसका 85,000 वैल्यू है, नए मशीन का 50,000। अब इसमें से डेप्रिसिएशन चार्ज करना है तो एंट्री बनेगी हमारी डेप्रिसिएशन टू मशीन, तो मशीन अकाउंट के क्रेडिट साइड आप लिखोगे बाय डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन मशीन के क्रेडिट साइड ऑलवेज जाएगा। आप देख सकते हो पूरे एक्सरसाइज में दो मशीन है, पहले वाले का 10,000 दूसरे वाले का 5,000, तो कुल मिला के हमारा डेप्रिसिएशन 15,000 हो गया। इस 15,000 की दूसरी इफेक्ट हम डेप्रिसिएशन अकाउंट में भी देंगे थर्ड ईयर में। देख सकते हो डेबिट साइड मशीनरी में 15,000 लिखा हुआ है और क्रेडिट साइड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट 15,000। ये फॉर्मेट सेम रहेगा, अगर आपको एंट्रीज याद नहीं है तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हो। डेबिट साइड होगा डेप्रिसिएशन में असेट का नाम आएगा, क्रेडिट साइड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट आएगा, ये ऑलवेज टैली होगा। मशीनरी अकाउंट में आप देख सकते हो क्रेडिट साइड डेप्रिसिएशन लिखना है और बैलेंस निकालना है, और डेबिट साइड जो है बैंक आएगा मशीन खरीदोगे तो, अदरवाइज बैलेंस ही आएगा। तो थर्ड ईयर के एंड में जब हम बैलेंस निकालेंगे हमारे दोनों मशीन का तो टोटल हमारे पास 1,35,000 के मशीन थे दोनों मिला के, उसमें से 15,000 डेप्रिसिएशन माइनस कर दो तो अब हमारे पास 1,20,000 बचा है, ओनली 1,20,000 इज लेफ्ट। आ रहा है समझ में? तो दिस इज योर मशीनरी अकाउंट एंड डेप्रिसिएशन अकाउंट। समझ में आ रहा है आप लोगों को? हाँ। ओके। नाउ वी आर शिफ्टिंग टुवर्ड्स सेकंड मेथड ऑफ रिकॉर्डिंग डेप्रिसिएशन। जैसे मैंने आपको बताया देर आर टू मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन रिकॉर्डिंग, वन इज चार्जिंग डेप्रिसिएशन टू असेट एंड सेकंड इज क्रिएटिंग प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट। दोनों में माइनर डिफरेंस है। फर्स्ट वाली मेथड है उसमें हम एंट्रीज करते हैं डेप्रिसिएशन टू मशीन, डेप्रिसिएशन टू असेट, जबकि ए वाली मेथड में हम क्या करेंगे डेप्रिसिएशन टू प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन। लास्ट वाली जो एंट्री है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की वो सेम रहेगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट टू डेप्रिसिएशन वो दोनों मेथड में सेम है। अब आप देख सकते हो यहां पे एक्सरसाइज वही है जो इलस्ट्रेशन नंबर वन था आपका, वही एक्सरसाइज, सारा कैलकुलेशन वही, खाली मेथड बदली है तो एंट्रीज पे क्या इफेक्ट होगा वो देखना है। तो देखो फर्स्ट एंट्री है आपकी मशीनरी टू बैंक वो सेम रहेगी, सेकंड एंट्री जो आप 31 दिसंबर को पास करोगे उसमें चेंज होगा डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट 5,000 टू प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन 5,000, ओनली दिस मस्ट चेंज। मैं आपको फर्स्ट मेथड का भी बता देता हूं ताकि आपको आइडिया आ जाए फर्स्ट मेथड में हमने क्या किया था और यहां पे क्या कर रहे हैं। स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो फर्स्ट मेथड में हमने लिखा था सेकंड एंट्री डेप्रिसिएशन टू मशीनरी अकाउंट 5,000,
जबकि अभी जो मेथड हम करने जा रहे हैं उस मेथड में हम क्या कर रहे हैं, सेकंड एंट्री में डेप्रिशिएशन टू प्रोविजन फॉर डेप्रिशिएशन, दिस इज द ओनली चेंज। लास्ट वाली एंट्री सेम है, प्रॉफिट एंड लॉस टू डेप्रिशिएशन। एक्सरसाइज वही रखा है, खाली मेथड बदला है। मेथड बदलने से सेकंड वाली एंट्री बदल जाएगी। आ रहा है समझ में आप लोगों को? हाँ लास्ट में आप देख सकते हो फिर से डेप्रिशिएशन टू प्रोविजन फॉर डेप्रिशिएशन 15,000 लिखा है। क्या चेंज हुआ? टू प्रोविजन फॉर डेप्रिशिएशन, और कोई चेंज नहीं है। जबकि प्रीवियस वाली मेथड में हम क्या किए थे, प्रीवियस वाली जो मेथड है उसमें हम लिखते थे डेप्रिशिएशन टू मशीनरी 15,000। तो मशीनरी की जगह पे प्रोविजन फॉर डेप्रिशिएशन वर्ड आ जाएगा और इसमें ज्यादा कोई चेंज नहीं है। तो सेकंड मेथड और फर्स्ट मेथड में इतना ही डिफरेंस है। अब यहां पे मशीनरी अकाउंट बनेगा तो डेप्रिशिएशन नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि हम एंट्री क्या करते हैं, डेप्रिशिएशन टू प्रोविजन फॉर डेप्रिशिएशन। जबकि फर्स्ट वाले में हम क्या करते थे, डेप्रिसिएशन टू मशीनरी अकाउंट, इसलिए मशीनरी अकाउंट में पोस्टिंग होता था। जबकि इस मेथड में मशीनरी अकाउंट में पोस्टिंग नहीं होगा कोई भी। तो यहां पे आपको मशीनरी अकाउंट में ज्यादा डिफरेंस नहीं दिखेगा। जो मशीन खरीदोगे वही लिखा होगा ज्यादातर, और बैलेंस कैरिड डाउन, हर साल अकाउंट क्लोज करना है, बैलेंस ले जाना है। डेप्रिसिएशन इसमें नहीं दिखेगा, क्योंकि जो भी डेप्रिसिएशन है वह मशीनरी अकाउंट में चार्ज नहीं करते हैं। डेप्रिसिएशन का अमाउंट हम प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट में चार्ज करते हैं। तो पोस्टिंग प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट में होगा, ना कि इस अकाउंट में। तो यहां पे एक नया अकाउंट बनेगा, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन अकाउंट, और वहां पे पोस्टिंग होगी। यहाँ पे डेप्रिसिएशन अकाउंट नहीं बनेगा। दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन दिस टू। थोड़ा नेटवर्क इश्यू आ रहा है।